Breathe out. Easy, easy, easy. Breathe in. Breathe out. ठीक है। अगर आपकी भी कमर में दर्द है, कहीं भी जोड़ में कोई लूज कर दर्द दो। समस्या, तो आप इस तरीके अब से लेग बना सीधे सकते करो। हैं। सांस लें, छोड़ो। सांस लें, छोड़ें। इस तरफ जाइए। यह बढ़िया तरीका रखो जोड़ों के गर्दन वहाँ दर्द के पे। लिए बहुत ही रामबाण तरीका है। सांस लो, छोड़ो। एक नीचे से आएगी, लूज़ करो। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप क्या राय कमेंट, आप कमेंट सीधा जरूर करें। करिएगा।